देखो भाई ऐसे नहीं, थोड़ा सा टेम्पो बढ़ा दो भैया, टेम्पो बढ़ा दो। उठाओ दोनों हाथ, गाओ मेरे साथ। क्या? ओ खाटू वाले श्याम जी का माल हो गया, खाटू वाले श्याम जी का माल हो गया, ओ बंदा तेरा बाबा माला माल हो गया, ओ बंदा तेरा बाबा माला माल हो गया। जग चढ़ेगी, जय हो, जग चढ़ेगी तुम्हारी तेरे नाम की, परवाह नहीं संसार की। जब चढ़ेगी तुम्हारी तेरे नाम की, भाई सुनो, परवाह नहीं संसार। एक बार ये जिनके भी तारे जमीन पर एक बार अपने पास लो साहब। स्टेज पे से नहीं, स्टेज पे नहीं, नीचे उतरो, नीचे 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 उतरो, नीचे उठाओ दोनों हाथ जो खाटू चलना चाहता है और तालियां बजा के जाओ। 1 2 3 4। जय हो, हारे के सहारे के। जय हो, ये आप लाए हो मेरे लिए? किसने दिया? किसने दिया? इधर आओ, इधर आओ, रुको रुको रुको, इधर आओ, इधर आओ। लो लो, ये मैं आपको ही दे रहा हूँ, रिटर्न गिफ्ट। ओके ये लो, ठीक है साहब। एक बार ऐसे बच्चों के लिए तालियां बजाओ जो कीर्तन में आते हैं। क्या बात है साहब। और खाटू जाने के लिए तैयार रहता है, खाटू जाने के लिए तैयार रहता है, दिन में 100 बार जय श्री श्याम कहता है, दिन में 100 बार जय श्री श्याम करता है। शाम में भी किसी को फोन मिलाता है तो हेलो है थोड़ी बोलता है। क्या बोलता है? क्या बोलता है? खाटू जाने के लिए तैयार रहता है, खाटू जाने के लिए तैयार रहता है, दिन में 100 बार जय श्री श्याम कहता है, दिन में 100 बार जय श्री श्याम करता है। प्रेमियों से सांवरे की बातें करता है, प्रेमियों से सांवरे की बातें करता है, इधर लगा के बाबा वो इजहार करता है, इधर लगा के बाबा वो इजहार करता है। किलोमीटर की गिनती वो करता नहीं, किलोमीटर की गिनती वो करता नहीं, वो आंधियों से बाबा वो डरता नहीं, तूफान आंधियों से बाबा वो डरता नहीं। जिन्हें दिखता ही, जय हो, जिन्हें दिखता ही बस बाबा शाम हो, परवाह नहीं संसार। जिन्हें दिखता ही बस बाबा श्याम हो, परवाह नहीं संसार की। बहल वालों, अब मैं आपकी आवाज सुनना चाहता हूँ। कौन कौन सुनाएगा मुझे? एक बार उठाओ हाथ, गाओ। खाटू वाले श्याम जी, ओ खाटू वाले श्याम जी। आप भी गाओ ना एक बार मेरे साथ। ओ खाटू वाले श्याम जी, ओ बंदा तेरा बाबा माला, ओ बंदा तेरा बाबा माला, जब चढ़ेगी, जय हो, जब चढ़ेगी खुमारी तेरे नाम की, परवाह नहीं संसार की। जब चढ़ेगी तुम्हारी तेरे नाम की, परवाह नहीं संसार अच्छा की। भाई मुझे तार दे दो ये वाली, क्योंकि मैं हिलता डुलता जा रहा हूँ। आहा, यहाँ से फूल आया, मुझे एक भजन याद आ गया, सुना दूं क्या? मैं के बोलूं श्याम दणी, मैं के बोलूं श्याम दणी, तने सब बाता का मेरा अवसर। पिछले साल घड़े तारे पर इब के नंबर मेरा सर। पिछले साल घड़े तारे पर इब के नंबर मेरा से। कई ऐसे भक्त होते हैं जो बाबा के मंदिर में बाबा को गुलाब का फूल अर्पण करते हैं, तो उन भक्तों के लिए 2 लाइनें गाना चाहता हूँ, सुनो। एक फूल गुलाब का लाया हूँ, जय हो, एक फूल गुलाब का लाया हूँ, क्या बाबा तेरे अर्पण के लिए। एक फूल गुलाब का लाया हूँ, बोलो। बाबा मैं तेरे अर्पण के लिए। और बड़ी धूप
से चल कर आया हूँ बाबा तेरे दर्शन के लिए। बाबा मैं तेरे दर्शन के लिए, बाबा मैं तेरे दर्शन के लिए। एक फूल गुलाब का लाया हूँ बाबा तेरे अर्पण के लिए। एक फूल मेरी लाया हूँ बाबा मैं तेरे अर्पण के लिए। जो बाबा को अपने घर पे लेके जाएगा, एक बार उठाने पड़ेंगे हाथों, जो घर पे लेके जाएगा और तालियां बजा के गाओ, ओम श्री श्याम देवाय नमः। ओम श्री श्याम देवाय नमः, ओम श्री श्याम देवाय नमः, ओम श्री श्याम देवाय नमः। ओम श्री श्याम देवाय नमः, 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 ओम श्री श्याम देवाय और नमः। सुनो, यहाँ पे जितने भगत आए हैं, थोड़ा थोड़ा मीठा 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 टेम्पो बना के, जितने भगत आए हैं ना, उनके लिए एक बात कहना चाहूंगा, समझना हो तो समझ जाना। क्या? भजन करो भरी जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। भजन करो भरी जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। भजन करो भरी जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। भजन करो भरी जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। उसके साइड इफेक्ट सुनाता हूँ, पहला सुनो। बुढ़ापे में लूले हो जाओगे, बुढ़ापे में लूले हो जाओगे, बुढ़ापे में लूले हो जाओगे, बुढ़ापे में लूले हो जाओगे। ताली तुम बजा नहीं पाओगे, ताली तुम बजा नहीं पाओगे। इसलिए अभी भी कह रहा हूँ, ताली बजाओ मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। ताली बजाओ भरी जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। एक बार दिखाओ, उठाओ हाथ, बजाओ ताली। सभी गाना प्रेम से बोलो, सारे बोलो, मिलकर बोलो, आवाज नहीं आई, अरे मिलकर बोलो, आगे वालों, अरे पीछे वालों, लो आ गया बाबा। भजन करो मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। भजन करो मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा है। जय हो। बोल हारे के सहारे की। लख दातार की। और दूसरा नुकसान सुनो, बुढ़ापे में गूंगे हो जाओगे, बुढ़ापे में बुढ़ापे में गूंगे हो जाओगे। मुझे लगता है अभी से ही हो गए सारे, अभी से हो गए। हाँ? गाओ एक बार, बुढ़ापे में गूंगे हो जाओ। कई लोग तो डर रहे हैं, बोले हम बोलेंगे क्या बता हम हो जाए। नहीं, अगर भजन करोगे तो कुछ नहीं होगा साहब। गाओ, बुढ़ापे में गूंगे हो जाओगे, भजन तुम कर नहीं पाओगे, भजन तुम, इसीलिए समझा रहा हूँ। भजन करो मस्त जवानी में, बुढ़ापा किसने देखा। भजन करो मस्त
वैसे तो चंचल जी की बहुत पुरानी भेंट है, लेकिन इसको बाबा शाम पे कन्वर्ट किया। सुनो, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे अगर- खाटू का। मोर होता तो क्या होता? सुनो, तुझको नाच के रिझाता, तुझको नाच के दिखाता। ऐसे नहीं। कौन कौन मोर बनेगा मेरे बाबा का? जो मोर बनना चाहता है मेरे बाबा का, साहब छोटी बात नहीं है। अगर मोर बनोगे तो बैठे बैठे रहोगे क्या? एक बार खड़े हो जाओ सारे, गाओ। तुझको नाच के दिखाता, तुझको नाच के दिखाता, नाच के दिखाता, तुझको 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 नाच के दिखाता। मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, तुझको नाच के दिखाता, तुझको नाच के दिखाता, तेरे मुकुट पे मैं लग जाता, तेरे मुकुट पे मैं लग जाता। तुझे नए नए भजन सुनाता सुनाता। जे मैं होता सांवरे मोर तेरे खाटू का, जे मैं होता सांवरे मोर तेरे और- खाटू का। लो आ गया खाटू वाला, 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 लो आ गया लीले वाला। लो आ गया लीले वाला। नहीं भैया, ये फूल भक्तों पे गिरी है। हम कौन होते हैं बाबा के फूल को गिरवाने वाले साहब? नहीं, उधर इसको उधर लेके जाइए, उधर लेके जाइए इसको। गाओ सभी गाओ। लो आ गया खाटू वाला, लो आ गया खाटू वाला, वो मोहन मुरली वाला, लो आ गया खाटू वाला। ओ मोहन मुरली वाला, वो ओ भाई, आ गया खाटू वाला। ऐसे नहीं। मैं वैसे नचाता लास्ट में हूँ। आज पता नहीं बाबा को क्या मंजूर है, पहले ही नचाते हैं। एक बार जितने भी मंडल वाले हैं, सारे भगवाधारी गुर्दों वालों, एक बार सारे स्टेज पे आओ ना, एक बार सारे स्टेज पे आ जाओ और गाओ। क्या? तू कृपा कर बाबा, कीर्तन करवाऊंगा, तू कृपा कर बाबा, कीर्तन करवाऊंगा, ओ कीर्तन कराऊं ऐसा, कीर्तन कराऊं ऐसा, इतिहास बना दूंगा। कीर्तन कराऊं ऐसा, क्या बात है? इतिहास बना दूंगा। कीर्तन कराऊं ऐसा, इतिहास बना दूंगा। कीर्तन कराऊं ऐसा, तो इतिहास भाई सुनो। बना दूंगा। मैं ना बार बार नचाता नहीं हूँ, वो एक फॉर्मेलिटी करने के लिए नचाता हूँ। तो एक बार सारे भगत खड़े हो जाओ, सारे भगत 5 मिनट के लिए खड़े हो जाओ और गाओ सभी। अपना तो खाटू वाला, अपना तो खाटू वाला, बोली ले घोड़े वाला, नीले घोड़े वाला, अपना तो खाटू वाला, अपना तो खाटू वाला, बोली ले घोड़े वाला, नीले घोड़े वाला, सांवरा भगतों पारक वाला, यो नीले वाला, भगतों पारक वाला, भगतों पारक वाला, यो नीले वाला, भगतों पारक वाला। चलो भाई, पड़ोसी को देख के मत नाचना, बाबा की कृपा है तो नाचना। 1 2 3। हेलो
खाटू जी दरबार गया मैं अजब नजारा देखा। खाटू जी दरबार गया मैं अजब नजारा देखा। सोने चांदी के मंदिर में बाबा बैठा देखा। सोने चांदी के मंदिर में बाबा बैठा देखा। और जो भी आया दर पे उसकी कर दी बल्ले बल्ले। जो भी आया दर पे उसकी कर दी बल्ले बल्ले। भगतों की गड्डी उनके भगतों की गड्डी पूरी 150 पे चले। भगतों की गड्डी पूरी 150 पे चले। भगतों की गड्डी पूरी 150 पे चले। इसके भगतों की गड्डी पूरी 150 पे चले। हेलो बोल लख दातार की। हेलो देखो भाई सुनो, आप लोग तो ऐसे खड़े हो गए जैसे इलेक्शन में खड़े हो। हाँ इलेक्शन में थोड़ी खड़ा होना है। एक बार सरे आओ ना ऊपर, नाच के दिखाओ बाबा को और कहना एक बार शोर मचाओगा। कौन कौन मचाएगा? बजाना ओ बाबा बाबा ओ बाबा दे दे गुलाबी नोट। बाबा दे दे गुलाबी नोट मन्ने खाटू आना से। बाबा दे दे गुलाबी नोट मन्ने खाटू जाना से। डॉलर वर्गा नोट मन्ने खाटू आना से। दे दे डॉलर वर्गा नोट मन्ने खाटू जाना से। ओ खाटू जाने से मैंने श्री श्याम रिझाना है। खाटू जाना से मन्ने श्री श्याम जाना से। ओ बाबा दे दे गुलाबी नोट। बाबा दे दे गुलाबी नोट मन्ने खाटू आना से। बाबा दे दे गुलाबी नोट मन्ने खाटू जाना से। मैं फूलों से बाबा श्रृंगार कराऊंगा। मैं फूलों से बाबा श्रृंगार कराऊंगा। तेरे खातिर सावरिया 56 भोग बढ़ाऊंगा। तेरे खातिर सावरिया 56 भोग बनाऊंगा। मैं एक एक करके हाथों से खिला दूंगा। मैं एक एक करके हाथों से खिला दूंगा। ओ कीर्तन कराऊं ऐसा, कीर्तन कराऊं ऐसा इतिहास बना दूंगा। कीर्तन कराऊं ऐसा इतिहास बना दूंगा। आ गया मैं दुनियादारी सारी बाबा छोड़ के। आ गया मैं दुनियादारी सारी बाबा छोड़ के। लेने आजा खाटू वाले, लेने आजा खाटू वाले रिंगस के उस मोड़ पे। ओ लेने आजा खाटू वाले रिंगस के उस मोड़ पे। ओ आजा आजा श्याम बाबा। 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 आजा आजा श्याम बाबा। ओ आजा आजा श्याम बाबा। खाटू नरेश की। हेलो जय हो।
स्टेज पे नहीं नचाना। क्या हो कमजोर है स्टेज? अच्छा बहुत सुंदर। ऐसा करो भाई, अभी किस किस में नाचने की क्षमता बची हुई है? अरे आए तो एक छोटा सा काम करोगे मेरे लिए? मैं हिसाब से आप नीचे नाचो। स्टेज के पाँव कमजोर है, बेचारा टूट जाएगा। थोड़ा थोड़ा नीचे आके नाचो और गाओ मेरे साथ। क्या दुनिया के से फोटो सटे, दुनिया के से फोटो सटे, ओ बाबा हमारा सबसे करे, बाबा हमारा सबसे करे, क्योंकि खाटू वाला सेठों का सेठ, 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 ओ दुनिया के सेठ फोटो सटे, दुनिया के सेठ फोटो सटे, बाबा हमारा सबसे करे, ओ बाबा हमारा सबसे क्योंकि करे, खाटू वाला सेठों का सेठ, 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 ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं, ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं। बाबा हमारा पूरा मंडल बहल का आज इनका तृतीय कीर्तन है, लेकिन आपसे एक ही अरदास करूंगा, जैसे आज ये दूसरे कीर्तन पे पहुंच गए, एक दिन ऐसा भी आए जब ये 200वें कीर्तन पे पहुंचे हो और हम भी आए बाबा का गुणगान करने। हाँ ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं, ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं। कोई पूछे तुम रात को पहल कीर्तन में गए थे, प्रसाद में क्या मिला? उसको प्रसाद माना कुछ मत दिखाना, उसको कहना किसी के पास कुछ ना हो तो हंसती है दुनिया, किसी के पास सब कुछ हो तो जलती है दुनिया, और हमारे पास है वो शाम जिसके लिए तरसती है दुनिया। बोल खाटू नरेश की ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं, ऐसी कृपा करना तेरा कीर्तन कराता रहूं। भजनों से सांवरिया मैं तुझे रिझाता रहूं, भजनों से सांवरिया मैं तुझको रिझाता रहूं। मंडल वालों एक छोटा सा काम करवा देना बस। क्या अभिनव एरण को कीर्तन में बुला दूंगा, नव एरन को कीर्तन देखो भाई, में बुला। कौन कौन बुलाएगा? बुलाएंगे सभी। क्या बात है साहब, एक बार तालियां बजाओ अपने लिए। जो आप बुलाओगे गाओ, अभिनव एरण को कीर्तन में बुला दूंगा, नव एरन को कीर्तन में बुला दूंगा, कीर्तन कराऊं ऐसा, कीर्तन कराऊं ऐसा, इतिहास बना दूंगा, कीर्तन कराऊं ऐसा, इतिहास बना दूंगा। देखो भाई एक बार एक हाथ उठाओ, एक हाथ भरोसे की मुट्ठी बंद करो, गाओ प्रेम से बोल